So we have completely studied about the respiratory pathway or the passage through which the air is passed, as well as we have also studied the structure of the lungs, actual site of the gaseous exchange. Now we come to the mechanism of breathing in detail. With the help of the diagram that I mentioned it on the board, so first of all we should know what is breathing. Breathing kya hota hai? It is a physical phenomena. Physical phenomena of exchange of gases. Is it a physical process of exchange of gases or we can say inhalation and exhalation are part of breathing, which is purely a physical phenomena, not a chemical one. Physical process, and it is a first part of respiration. Some call breathing as a main part of respiration, but it is not right to say breathing as a respiration. Actually, respiration is a biochemical oxidation process in which food, digested food, combines with oxygen to form energy, and the oxygen inhalation occurs with the help of breathing. Inhalation of oxygen and removal of oxygen, that is exhalation from the body to outside, is also a part of breathing. So breathing ke do parts ho gaye. First one is inhalation, or inspiration, we can call it inspiration. So inspiration mein, jaise ki this diagram mein, we have shown in this diagram that this is a part of inspiration. So some things we should keep in mind regarding the inspiration. What happens during inspiration? First of all, we should consider about the volume of the thoracic cavity, pulmonary cavity, as compared to the volume of the air that is present outside. I mean to say partial pressure of gases we have to consider during the process of breathing. So what happens during breathing, during inhalation? Inhalation mein kya hota hai? So inhalation means intake of oxygen. Whenever we have to intake oxygen, there are some muscles, they are attached to the thoracic cavity. Lungs ke saath aur thoracic cavity ke saath kuch intercostal muscles hote hain, jo ki hum keh sakte hain external intercostal muscles ya internal intercostal muscles. Bahar ki taraf se agar wo thoracic cavity से लंग्स के साथ अटैच्ड होंगे तो वो उनको एक्सटर्नल बोलेंगे. जब वो इंटरनली कुछ मसल्स अटैच्ड होती हैं लंग्स के साथ फ्रॉम इनर साइड, देन दे आर कॉल्ड द इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स. बट वी शुड नॉट कीप देम इन माइंड. व्हाट वी हैव टू कीप इन माइंड इज दैट कि सम मसल्स दे आर अटैच्ड विद द लंग्स. सम ऑफ द मसल्स of the thoracic cavity are attached with the lungs. Lungs ke saath attached hote hain, theek hai. Jaise ki ye hamari thoracic cavity ka diagram banaya gaya hai inspiration ke dauran. To isme what we have to consider, we have to consider movement of diaphragm. Jaise ki diaphragm maine aapko bataya hai, ek muscular partition hota hai jo ki separate karta hai thorax ko niche wale part se. Aur jab bhi inhalation hoti hai to diaphragm thoracic cavity ke muscles ke saath क्या होते हैं अटैच्ड होते हैं, एंड दे कॉन्ट्रैक्ट, एंड दे कॉन्ट्रैक्ट एंड दे मूव द डायफ्राम टू द लोअर साइड. नीचे की तरफ आ जाता है डायफ्राम, ठीक है ना. सपोज इट वाज ऑन दैट साइड, तो इट विल कम टू दिस साइड, यहाँ तक आ जाएगा बाय कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द मसल्स बाय मीन्स ऑफ विच डायफ्राम इज अटैच्ड टू द थोरेसिस कैविटी. थोरेसिस कैविटी के मसल्स के साथ डायफ्राम जब कॉन्ट्रैक्ट करता है तो डायफ्राम नीचे की तरफ आ जाता है, ठीक है. और इसके अलावा आगे की तरफ हमें मालूम है देयर इज ए स्टर्नम, और इस स्टर्नम के साथ थोरेसिक कैविटी के और लंग्स भी इसी के अंदर ही हैं, ठीक है. मसल्स अटैच्ड होते हैं, स्टर्नम के साथ मसल्स अटैच्ड हैं, और जब भी हम इनहेलेशन करते हैं तो जैसे हम सांस लेंगे तो ये स्टर्नम विल मूव आउटवर्ड, अपवर्ड एंड आउटवर्ड. तो आई मीन टू से ये स्टर्नम जब होती है ना इनहेलेशन के दौरान, ये ऊपर की तरफ चली जाती है. स्टर्नम मूव्स आउटवर्ड एंड अपवर्ड.
आउटवर्ड और अपवर्ड चल जाती है बाय मींस ऑफ सम ऑफ द मसल्स, कॉन्ट्रेक्शन ऑफ सम एक्सटर्नल मसल्स जो स्टर्नम और थोरेसिस कैविटी के साथ ज्वाइन होते हैं. ठीक है, तो ये अंदर का वॉल्यूम एनलार्ज हो गया, थोरेसिक कैविटी एनलार्ज होगी और थोरेसिस कैविटी के साथ लंग्स के भी मसल अटैच्ड है. लंग्स आर ऑल्सो अटैच्ड विद द हेल्प ऑफ सम मसल्स और लंग्स की कैविटी को हम कहते हैं पल्मोनरी कैविटी. तो जैसे जैसे थोरेसिक कैविटी एनलार्ज होगी तो लंग्स की जो कैविटी है पल्मोनरी कैविटी, इट इज ऑल्सो अटैच्ड विद द थोरेसिस कैविटी, वो भी खींचेगी और जिसके कारण पल्मोनरी कैविटी विल बी एनलार्ज. ठीक है, तो वी कैन से थोरेसिस कैविटी प्लस पल्मोनरी कैविटी. पल्मोनरी कैविटी क्या होती है? दैट इज ए कैविटी रिलेटेड टू दी लंग्स, जो लंग्स की कैविटी होती है. और लंग्स किसके बने हुए हैं? एल्वियोलाई वगैरह के बने हुए हैं, ब्रोंकी ब्रोंकियोल्स. ए सिस्टम ऑफ ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है जो अल्टीमेटली किसमें? एल्वियोलाई में टर्मिनेट हो रहा है. दैट वी हैव ऑलरेडी स्टडीड इन अवर प्रीवियस लेक्चर. स्ट्रक्चर में हमने देख ही लिया. तो अब हमने देखा कि जब ये कैविटी एनलार्ज हो गई तो इसमें प्रेशर क्या हो जाएगा? एयर का कम हो जाएगा, क्योंकि प्रेशर क्या होता है? फोर्स पर यूनिट एरिया. जब एरिया बढ़ गया, वॉल्यूम बढ़ गया, तो प्रेशर क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा एयर का. तो इसका मतलब तो बाहर का जो एनवायरमेंट का प्रेशर है that will be maximum as compared to that of inner. और उस बाहर के environment में what we have to see partial pressure of oxygen. तो air is a mixture of gases. उस mixture of gases में what we have to consider, what is the pressure of air, oxygen. तो oxygen का pressure हम देखेंगे, it will be more on outside. And that oxygen का pressure is called the partial pressure of oxygen, जो कि प्रेजेंट होता है इन टोटल अमाउंट ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर के अंदर. स्पेसिफिकली वी हैव टू कंसीडर पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन इज मोर आउटसाइड, बाहर ज्यादा है एज कंपेयर टू इनर साइड, बिकॉज थोरेसिस कैविटी इज एनलार्ज्ड. पल्मोनरी कैविटी और वी कैन से इंट्रा पल्मोनरी वॉल्यूम इज ऑल्सो मैक्सिमम एंड प्रेशर इज लेस. प्रेशर ऑफ एयर इज लेस, सो दैट एयर ऑक्सीजन विद प्रेशर विल मूव इनसाइड. कहाँ आ जाएगी? अंदर की तरफ आ जाएगी. ठीक है, तो इसमें हमने देखा व्हाट इज द रोल ऑफ डायफ्राम. इट इज मूविंग डाउनवर्ड विद द हेल्प ऑफ कॉन्ट्रेक्शन ऑफ मसल्स और स्टर्नम इज मूविंग आउटवर्ड एंड अपवर्ड बाय हेल्प ऑफ सम अनदर काइंड ऑफ मसल्स. ठीक है, उनकी कॉन्ट्रेक्शन से जब वो सिकुड़ेंगे वो बाहर की तरफ खींचेंगे और कैविटी विल बी एनलार्ज और उसके साथ ही पल्मोनरी कैविटी भी एनलार्ज हो जाएगी. एंड द वे प्रेशर ऑफ एयर विद हाई पार्शियल प्रेशर ऑफ एयर दैट इज ऑन आउटसाइड, इट विल rush to inside to occupy whole of the thoracic cavity or we can say to occupy the pulmonary cavity what we can say appropriately we should know pulmonary cavity will be enlarged and the partial pressure of air will be less inside the pulmonary cavity and the air will rush inside and it will fill all of the alveoli passing through the respiratory pathway. Respiratory pathway में हमने देखा था inhalation में कहाँ सा आएगा, which is a respiratory pathway, actual में बाहर से आएगी, कहाँ से? External layer से होती हुई and then it will move to the कहाँ पे? Internal nasal passage and then internal layers. And then internal layers, clear? Internal layers. And then which is the another part? Second part will, next part will be pharynx. And after pharynx will be larynx. And after larynx will be trachea. And then trachea ke baad will be bronchi. And then bronchioles. Bronchioles. And after bronchioles, we can say the air will enter into alveoli or alveolar sac, which is actual site of exchange of gases. So this is a pathway during the inhalation. Inhalation के दौरान ये एक sequence बनता है किसका? Air का. ठीक है, oxygen का. Now we come to the exhalation. Exhalation में what happens? Exhalation means removal of oxygen. यानी कि रिमूविंग ऑफ सीओ टू फ्रॉम द बॉडी कैविटी. रिमूविंग ऑफ सीओ टू.
अब इस वक्त क्या होगा, वेन एवर देयर इज मोर ऑफ ऑक्सीजन एंड इट विल गो इन टू द एल्वियोलाई एंड एल्वियोलाइन आर लाइन विद थिन वॉल्ड कैपिलरीज. तो जो एक्चुअल साइट ऑफ एक्सचेंज ऑफ गैसेज कहाँ होती है एल्वियोलाई के ऊपर, वो कैसे होती है दैट वी विल बी लुकिंग एट लेटर ऑन, बाद में देखेंगे हम. तो अभी तो हम ब्रीदिंग का मैकेनिज्म देख रहे हैं एंड ड्यूरिंग दिस वॉट इज हैपनिंग. जब भी एल्वियोलाई से कहाँ गई, ब्लड कैपिलरीज में, और ब्लड कैपिलरी से टिश्यू में गई, टिश्यू में ऑक्सीजन कंज्यूम हुई ड्यूरिंग दी मेटाबॉलिक प्रोसेसेस एंड CO2 वाज फॉर्म्ड एंड CO2 बनी टिश्यू से एंड इट विल कम इनटू दी ब्लड कैपिलरीज, ब्लड कैपिलरी से फिर वो एल्वियोलाई में आई एंड आफ्टर एल्वियोलाई दे विल बी गोइंग बैक इनटू दी, कहाँ जाएगी, पार्शियल प्रेशर दिस टाइम विल बी मोर इनसाइड, कहाँ पे होगा, CO2 का कैविटी के अंदर ज़्यादा हो जाएगा, उल्टे रास्ते से जाएंगे ना. तो व्हाट हैपन्स ड्यूरिंग दी एक्सहेलेशन, देयर इज ए नीड टू रिमूव CO2 आउटसाइड. तो इस वक्त क्या होगा, डायफ्राम इट विल मूव टू इट्स ओरिजिनल पोजीशन. ड्यूरिंग एक्सहेलेशन में ना रिलैक्सेशन हो जाएगी डायफ्राम की, रिलैक्सेशन ऑफ डायफ्राम, दे विल नॉट कॉन्ट्रैक्ट दिस टाइम. ठीक है, अब ये कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में नहीं होंगे. जो एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल जो बाहर की तरफ थे, दे विल कम टू देयर ओरिजिनल पोजीशन, अगेन दे विल रिलैक्स, जो बाहर की तरफ से अटैच थे ना, तो रिलैक्स ऑल्सो एक्सटर्नल मसल्स. हम एक्सटर्नल से यानी कि बाहर वाले मसल्स, और कुछ अंदर के मसल्स होते हैं ना, वो अंदर की तरफ खींच लेते हैं, अंदर की तरफ से इंटरकॉस्टल मसल्स वो भी होते हैं, इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स वो अंदर की तरफ खींच लेंगे. ठीक है, एंड ऑल ऑफ दिस विल रिजल्ट टू रिड्यूस द वॉल्यूम ऑफ थोरेसिस कैविटी. ठीक है, थोरेसिस कैविटी का फिर उसका असर किस पे होगा, इट विल अफेक्ट ऑफ कोर्स पल्मोनरी कैविटी. तो पल्मोनरी कैविटी यानी कि लंग्स की जो कैविटी है दैट विल बी स्मॉल, प्रेशर ऑफ एयर पल्मोनरी कैविटी, प्रेशर ऑफ एयर इनसाइड इज मोर, प्रेशर ऑफ CO2 इज मोर इनसाइड दिस टाइम, इज मोर इनसाइड. रिवर्स पाथवे ऑफ रिमूवल ऑफ CO2 इज सेम बट इन ए रिवर्स मैनर. जैसे कि मैंने आपको बताया था इनहेलेशन में जो पाथवे था ना, उसका उल्टा हमने दिस टाइम वी हैव टू कंसीडर. जैसे कि एल्वियोलाई में सबसे पहले CO2 आएगी एंड देन इट विल मूव टू दी ब्रोंकियोल्स एंड फ्रॉम ब्रोंकियोल्स टू दी ब्रोंकाई एंड फ्रॉम ब्रोंकाई टू दी ट्रेकिया and from trachea to the larynx and then pharynx and then internal nares and then nasal passage to the outside. Clear? So in this manner exhalation occurs, passage to outside. So this completes the mechanism of breathing, that is inhalation as well as of exhalation. And we have seen that the same pathway was adopted during the intake of oxygen and during the exhalation. Clear? Ab hum dekhte hain what is the actual site of exchange of gases. Ki which is actual site, jisme we have to consider alveoli. Alveoli we have to consider, and at the alveoli site, what we can say, the actual exchange of gases occur. That means oxygen rich blood that comes from the respiratory pathway during the oxygen rich air, I mean to say, that comes from the respiratory pathway to the it will move towards to the alveoli and then to the capillaries, then exchange of gases to that site from the lungs alveoli to the blood capillaries that are lining this blood these lungs alveoli is called the external respiration. Theek hai, and from lungs, from capillaries to the tissue site is we will consider under the internal respiration. So actual gaseous exchange is divided into two main part, external as well as internal respiration. So we see in what manner gaseous exchange occurs, that we see now.